एक बंदा डॉक्टर भी बन गया ना, इंजीनियर बन गया, साइंटिस्ट बन गया, इंडस्ट्रियल बन गया, तो शाम नू अगर एक अरब रुपया भी कमा के घर चल जाए ना, उन्हें खानी सब्जी तो फ्रूट गोश्त, समझना उन्हें पैसे नहीं खाने। इस वास्ते हर मुल्क दी पूरी दुनिया की जरूरत फूड है, सब कुछ ज्यादा है तो काम करना चाहिए। बिल्कुल सही, क्योंकि जिन्ना असी खुद मुख्तार होवांगे अपने मुल्क दे विच, असी ज्यादा ज्यादा मतलब अपने मुल्क दी पैदावार करांगे, साडा पैसा साडे मुल्क च रहेगा। मेरा मकसद है कि तू चीज ऐसी लैके आई जाए जिहड़ा भैण भरा भी इत्थे पैसे खर्चे तो उन्हें अच्छी और म्यारी चीज मिले, ताकि एज लॉन्ग इस्तेमाल कर सके। उन्हें पाबंदी नहीं है, ट्रैक्टर का 5 साल का कहा सी पिछे वजीर आजम शहबाज शरीफ ने, 5 साल पुराना जिहड़ा ट्रैक्टर है ਜਿਹੜੇ ਹੈਵੀ ਡਿਊਟੀ ਟਰੈਕਟਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਾਹਰ, ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਅਫੋਰਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਆਮ, ਮਗਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਤੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇੰਨੀ ਜਲਦੀ ਵੇਚਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਗਰ ਜਿਹੜਾ ਯੂਜ਼ ਟਰੈਕਟਰ ਹੈ ਉਹ ਅਗਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹਕੂਮਤ ਇੱਥੇ ਆਣ ਦੇ ਤੇ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏ। ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਇਨਸਾਫ ਸ਼ੋਅ ਕਾਈ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਾਪਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਯੂਕੇ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ, ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ 14-15 ਸਾਲ ਤੋਂ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਦੋਸਤੋ, ਆਪਣਾ ਚੈਨਲ ਪੀਕੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ। ਦੋਸਤੋ ਲਾਹੌਰ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਆ ਜੀ ਰਿਆਜ਼ ਭਾਈ ਕੋ, ਭਾਈ ਹੋਣੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਨੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜਾਪਾਨ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਭਾਈ ਰਿਆਜ਼ ਕੋ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਛੱਤ ਲਗਵਾਉਣ। ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਫੀਦ ਮਾਲੂਮਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਲੈਂਦੇ ਆ ਇੰਪੋਰਟ ਐਕਸਪੋਰਟ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਭਾਈ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵਗੈਰਾ, ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਮੁਕੰਮਲ ਮਾਲੂਮਾਤ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਹਰ ਕਿਸਮ ਇੰਪੋਰਟ ਐਕਸਪੋਰਟ ਦਾ ਵੀ ਕੰਮ ਸਾਰਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਜਨਾਬ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜੀ? ਸ਼ੁਕਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਭਾਈ, ਕੀ ਨਾਮ ਆਪਣਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅਲੀ ਹਸਨੈਨ ਬੱਟੀ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਭਾਈ, ਕਿਹੜਾ ਇਲਾਕਾ ਜੀ ਆਪਣਾ? ਆਪਣਾ ਇਲਾਕਾ ਸ਼ਹੂਪੁਰ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਸ਼ਹੂਪੁਰ, ਪਿੰਡ ਚਾ ਚੰਦੂ ਹੈ ਮਗਰ ਆਪਣਾ ਰਕਬਾ ਪਿੰਡੀ ਪਟੀਆਂ ਹੈ। ਠੀਕ ਠੀਕ, ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹਫਜ਼ਾਬਾਦ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਾਪਾਨ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋ, ਚਾਕਰੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖੀ ਤੁਹਾਂ ਤੇ ਭਾਈ ਰਿਆਜ਼ ਕੋ ਆਏ ਹੋ? ਜੀ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਭਾਈ ਰਿਆਜ਼ ਦੀਆਂ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਬੜੀਆਂ ਪਸੰਦ ਆਈਆਂ ਸੀ। ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਆਪਣੇ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਈ ਰਿਆਜ਼ ਕੋਲੋਂ ਛੱਤ ਲਵਾਣੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਭਾਈ ਰਿਆਜ਼ ਦਾ ਬੜਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਸੁਣੇ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਜੱਟ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਭਰਾ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਆ ਕੇ ਜੀ ਜਨਾਬ ਛੱਤ ਲਵਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉੱਕਾ ਲਵਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਔਰ ਬੜਾ ਸਾਫ ਸੁਥਰਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬੜਾ ਤਸੱਲੀ ਬਖਸ਼ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਛੱਤ ਬੜੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਬੜੀ ਸੇਫਟੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਛੱਤ ਦੀ। ਹਾਂਜੀ, ਡਰਾਈਵਰ ਵਾਸਤੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਫੈਨ ਵੀ ਲਾਇਆ, ਲਾਈਟਾਂ ਸ਼ਰਟਾਂ ਵੀ ਲਾਈਆਂ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਵਗੈਰਾ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਹੈਲਥ ਐਂਡ ਸੇਫਟੀ ਵਾਸਤੇ ਲਾਈਟ ਵੀ ਲਾਈ ਹੈ ਨਾ। ਠੀਕ ਹੋ, ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੈ, ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੈ। ਤੇ ਟਰੈਕਟਰ ਭਾਜੀ ਆਪਣਾ ਬੁਕਿੰਗ ਦਾ ਲੈ ਗਏ? ਜੀ ਜੀ, ਬੁਕਿੰਗ ਦਾ ਲਿਆ ਟਰੈਕਟਰ। ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਚ ਲਿਆ ਇਹ ਟਰੈਕਟਰ? ਇਹ 48 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਚ। 48 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਅੱਛਾ ਜੀ, ਇਹ 4x4 ਇਹਨਾਂ ਟਰੈਕਟਰ ਹੈ ਜੀ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਭਾਈ ਰਿਆਜ਼ ਕੋ ਛੱਤ ਲਗਵਾਉਣ ਆਏ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਆਪਣਾ ਇੰਪੋਰਟ ਐਕਸਪੋਰਟ ਦਾ ਵੀ ਕੰਮ ਹੈ, ਟਰੈਕਟਰ ਵਗੈਰਾ, ਕਬੂਤਰ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਵਗੈਰਾ, ਹਾਰਵੈਸਟਰਾਂ ਅਗਰ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਜੀ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਆਪਣਾ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਇਨਸਾਫ ਸ਼ੋਅ ਕਾਈ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈ, ਠੀਕ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਾਪਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਯੂਕੇ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ, ਠੀਕ, ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ 14-15 ਸਾਲ ਤੋਂ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਬਾਕੀ 2-3 ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਗੱਡੀਆਂ ਵੀ ਮੈਂ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਉੱਥੋਂ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਗੱਡੀਆਂ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੁੰਜੀ ਵਾਸਤੇ ਹਾਰਵੈਸਟਿੰਗ ਕਬੂਤਰ ਦੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਠੀਕ, ਔਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਲੋਕ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਨੇ। ਠੀਕ, ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਚੀਜ਼ ਐਸੀ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਜਾਏ ਜਿਹੜਾ ਭੈਣ ਭਰਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪੈਸੇ ਖਰਚੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਔਰ ਮਿਆਰੀ ਚੀਜ਼ ਮਿਲੇ, ਤਾਂਕਿ ਐਸ ਲੌਂਗ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਸਕੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏ। ਹਾਂਜੀ, ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆਪਣਾ ਹਮਸਾਇਆ ਇੱਥੇ ਸਾਡਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਹਮਸਾਇਆ, ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈ, ਉਹ ਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਆਪ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ, ਉਹ ਹੁਣ ਬਾਹਰੋਂ ਨਹੀਂ ਮੰਗਾਉਂਦੇ ਆ, ਕਬੂਤਰ ਹੋ ਗਈ, ਹਾਰਵੈਸਟਰਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਉਹ ਆਪ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਐਸੀ ਹੈ ਜੀ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਇਹ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈ ਕਬੂਤਰ ਮਸ਼ੀਨ ਜਿਹੜੀ ਮੁੰਜੀ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਤਿਆਰ ਹੋਈ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨਾ ਬਾਹਰੋਂ ਹੀ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰਵਾਈ ਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਅਗਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਮੰਗਵਾਉਣੀ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਕੀ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਖਰਚਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦੇ ਤੇ? ਬੇਸਿਕਲੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉਹ ਮਸ਼ੀਨ ਤਿਆਰ ਕਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਜਾਪਾਨ ਦੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਹੈ ਔਰ ਵੈਰੀ ਸਿੰਪਲ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਛੋਟੀ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਤੇ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਨੇ ਮੁਆਸ਼ੀ ਰੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅੱਛਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਮਤਲਬ ਪਰਾਲੀ ਬਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਫਿਰ ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ
फोग का बड़ा प्रॉब्लम है, धुएं का बड़ा प्रॉब्लम है, ओदी वजह से जिहड़ी वड्डी हार्वेस्टिंग मशीन है उपरू कट करदी है, ओदे नाल अग लांदे ने ते मौसम दे माहौलियात विच वी खराबी पैदा हुंदी है। इस मशीन दा इह कि जमीन दे थल्लों कट करदी है, मोड़ तों कटदी है। हां जी मोड़ तों कटदी है, और इहदी एवरेज बड़ी अच्छी है, इह दूसरी मशीन नालों इह बहुत ज्यादा तुहानूं एवरेज दिंदी है, दाणा खराब नहीं हुंदा। और दूसरा इह कि आराम नाल तुसीं रोटावाटर फेरो कल्टीवेटर दे नाल तुसीं अपनी गंदम दी बिजाई कर सकते हो, बिल्कुल। और जिमीदार जेड़ा वो अपने मवेशियों वास्ते पराली भी सेव कर सकता है, सुके भी इस्तेमाल कर सकता है ना। हाँ जी, इस मशीन का बहुत ज्यादा फायदा है। अच्छा, आने वाले वक्त दे विच इस मशीन का फ्यूचर है पाकिस्तान दे विच, और लोग जेड़े ने इन्हूं बहुत ज्यादा पसंद कर रहे ने, क्योंकि एवरेज भी ज्यादा दिंदी है, दाने की सफाई भी बहुत है, क्योंकि जेड़ी वड्डी मशीन है पड़तल है चीजा, और पराली भी बड़ी आंदी है, जिमीदार नूं जेड़ा ना रेट भी फिर घट मिलदा है। इहदे नाल इह वी कि इहदे नाल बहुत सफाई हुंदी है, मशीन का दाना भी बड़ा बेहतरीन आंदा है, और इहदी मतलब कि बहुत अच्छा इहदा रिजल्ट है। ठीक हो गया। अगर कोई जिमीदार मंगवाना चाहता है तो यह किन्ने की पै जाती है, तरीकाकार की है बाहरों एक्सपोर्ट करवाउंदा जी? जी इहदा तरीकाकार इह वी कि उत्थे या तो कोई इहनां दा कोई जिहड़ा भी जिमीदार भरा है वह मंगवाना चाहता साडे नाल भी राबता कर सकता है, अपने तौर पर भी अगर मंगवाना चाहता है तो किसी कंपनी नाल और राबता करके तो उत्थों मंगवा सकता है। कोई ऐसा मसला नहीं, क्योंकि एग्रीकल्चर दीआं चीज़ां ने उन्हां ते पाबंदी नहीं है। ट्रैक्टर का 5 साल का कहा सी पिछे वज़ीर आज़म शहबाज़ शरीफ ने, मगर कोई भी नहीं आ रहा ना। ठीक है, मेरा ख्याल है पता नहीं की मसला है, क्यों नहीं आन देंदे। वैसे भी 5 साल पुराना जिहड़ा ट्रैक्टर है जिहड़े हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर ने बहुत महंगे हुंदे ने बाहर, पाकिस्तान का जिमीदार अफोर्ड नहीं कर सकता आम। तकरीबन नवा ही समझ लो 5 साल किन्ना देर हुंदी है। जी जी बिल्कुल नवा ही हुंदा, मगर फिर भी उत्थे ते लोग जिहड़े ने इन्नी जल्दी बेचदे नहीं है। हाँ जी, अगर जिहड़ा यूज्ड ट्रैक्टर है वो अगर पाकिस्तान हुकूमत इत्थे आन दे जिमीदार भरावां नूं काफी सारा फायदा होएगा। ठीक है, क्योंकि बड़े हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर ने, और जिन्हां लोगों की ज्यादा वाही बीजी है, जिन्हां की 200 किला 400 किला 600 किला वाही है, उन्हां वास्ते बहुत ज्यादा फायदा होएगा। अगर हुकूमत पाकिस्तान जिहड़ियां यूज चीज़ा ने वो अगर बाहरों इंपोर्ट करन की इजाजत दी जाए, बहुत सारियां चीज़ा ने जिहड़ियां कि जिमीदार नूं हेल्प कर सकदियां ने, उहदा कम जल्दी हो जाएगा, और मतलब है कि उन्हें बहुत ज्यादा हेल्प होएगी अपने काश्त दे विच कटाई दे विच। हां जी हां जी हां जी, असीं सारे रल मिल के साडी सब दी ड्यूटी है, एम पी एम एन ए या वजीर या वजीर आजम दी ड्यूटी नहीं है, साडे सब आवाम दी भी ये ड्यूटी है कि असीं सारे रल मिल के इस मुल्क दी इकोनमी नूं बूस्ट करिए, और अपना अपना हक अदा करिए इस मुल्क दी तरक्की वास्ते बेहतरी वास्ते। ते मेरी हुकूमत नूं गुजारिश है कि जिन्ने भी जिमीदार भरा ने या जिन्ने भी इंपोर्ट करदे ने स्पेशली जिमीदारे दे विच ज्यादा ज्यादा सानू सपोर्ट किया जाए, और ज्यादा ज्यादा असी इंपोर्ट वास्ते साडे वास्ते आसानियां पैदा कीतियां जाण ताकि असी अपनी आवाम नूं लिया के सस्ती तो सस्ती चीज देईए, जिहदे नाल लोग जिहड़े ने आसानी दे नाल ओ उस चीज उहनां दी पहुंच होवे और ओ लोग खरीद सकन, ओहदे नाल की है ज़रे मुबादला पाकिस्तान दा बढ़ेगा, पाकिस्तान तरक्की करेगा, क्योंकि पाकिस्तान च मशीनरी दी बहुत कमी है, बहुत कमी, जिहदी वजह तों असीं पिछे आ। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत जरूरी है, मगर अगर यही चीजा सानू मशीनरी अगर सानू मिल जाए, हर काम दे विच सहूलत मिल जाए, तो वही काम ज्यादा जल्दी हो सकता है, ओहदे नाल मुल्क दी तरक्की होएगी, मुल्क दी ज़रे मुबादला आएगा, ते सब दा फायदा होएगा, सब दा फायदा होएगा। ते इह सारियां चीजां ने, ते हुकूमत तों फिर दरखास्त है साडी के अल्लाह आवाम दी जिहड़ी जिन्ने भी लोग बाहर तो इंपोर्ट करदे ने उन्हां ज्यादा ज्यादा आसानी पैदा कीती जाए उन्हां वास्ते, और बेहतर होए। गल पता की है, अगर हुकूमत सानूं जिमीदार दा साथ दे ना, मतलब मशीनरी वगैरह मिलन लग पण सानूं, ते तकरीबन पाकिस्तान नूं कितें IMF तों जाण दी लोड़ नहीं है, किसान इन्हां नूं मतलब कमा के देगा, समझो इन्हां दी इकानमी बहुत बेहतर हो जाएगी। सर गल पता की है, वेखो कि मेन चीज मैं हमेशा अपने दोस्तों नाल डिस्कस करना हुंदा वा कि एक बंदा डॉक्टर भी बन गया ना, इंजीनियर बन गया, साइंटिस्ट बन गया, इंडस्ट्रियल बन गया, तो शाम नूं अगर 1 अरब रुपया भी कमा के घर तक लाए ना, उन्हें खानी सब्जी तो फ्रूट गोश्त ही है, समझना उन्हें पैसे नहीं खाने। हाँ जी, हाँ जी। इस वास्ते हर मुल्क दी पूरी दुनिया की जरूरत फूड है, फूड है, सानू सब तो ज्यादा एदे ते काम करना चाहिए, बिल्कुल सही, क्योंकि जिन्ना असी खुद मुख्तार होवांगे अपने मुल्क दे विच, असी ज्यादा ज्यादा मतलब अपने मुल्क दी पैदावार करांगे, साडा पैसा साडे मुल्क ते रहेगा, बिल्कुल, ते साडे अंदर साडे मुल्क दे विच सराउंडिंग जाएगा, सानू कोई चीज इंपोर्ट नहीं करनी पेगी, जदों इंपोर्ट नहीं करनी पेगी ते ज़रे मुबादले इस मुल्क च रहेगा, मुल्क साडा बूस्ट करेगा, बिल्कुल सही। ओ किस तरह हो सकदा है, ओ जिमीदार दे ज़रिए हो सकदा है, जिमीदार जिहड़ी इंडस्ट्री है, जिमीदार दी इंडस्ट्री है जिहड़ी पैदावार दी,
एक साड़ी रीढ़ की हड्डी है, रीढ़ की हड्डी क्योंकि हर इंसान ने खाना खाना है, हर इंसान ने फ्रूट खाना है, सब्जी खानी है, गोश्त खाना है, आटा खाना है, चावल खाना है, तो सानू सब तो ज्यादा ये वर्किंग करनी चाहिए, जिम्मेदार सहूलत देनी चाहिए ताकि सस्ती तो सस्ती हर बंदे नू पैदावार मिले। हाँ जी, साडे को हर चीज वाधू होवे ताकि लोगां नू भी मतलब एक उन्नी सस्ती चीज मिले, महंगाई च भी कमी आएगी, सानू चीजा इम्पोर्ट नहीं करनिया पैणगियां, ओहदे ते टैक्सेस नहीं देने पैणगे, ते ज़रे मुबादला भी पाकिस्तान दे अंदर रहेगा। इहदे वेखो ना जी, सारी दुनिया सब तो ज्यादा इहदे ते ही जोर दिंदी है ताकि सानू साडा मुल्क दा पैसा बाहर नहीं जाना चाहीदा। बिलकुल सही गल है। बाकी आखिरी गल तुहाडे को पुछ लैने आ, मजीद ट्रैक्टर दी गल कर लीए, शुभाश ने पिछे साहब ने कहा, मैं उन्होंने इंटरव्यू सुनिया कि जो जिम्मेदार भाई ने उन्होंने 5 साल पुराना ट्रैक्टर मंगा की इजाजत है, वे मगर अजे तक आया नहीं, मैं नहीं देखा कि कोई आया हो। हार्वेस्टिंग मशीन मैं खुद इंपोर्ट कर रहा वहां, इतना पाकिस्तान च एक्सपोर्ट कर रहा, और उस तो बाद बाकी एग्रीकल्चर दी चीजा भी भेज रहे हैं, मशीनरी वगैरह भी असं भेज रहे हैं, फोक लिफ्टर या दूसरी मशीन जीडिया ने, डिगिंग क्रेन वगैरह ने, यह भी मेरे दोस्त ने इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, वह आने की जरूरत है, मगर ज्यादा से ज्यादा जो एग्रीकल्चर चीजा ने, हार्वेस्टिंग मशीन ने, उस तो बाद ट्रैक्टर ने, यूज ट्रैक्टर आने चाहिए ने इतने, ठीक है, ताकि आम बंदे की भी पहुंच जाए। हम फर्ज करो 48 लाख का ट्रैक्टर छोटिया मोटिया चीजा लवा के 2-3 लाख रुपया उत्ते लग जाए, सही है, बाकी तुसी रूटावाटर भी लेना है, कल्टीवेटर भी लेना है, वो सारी चीजा पहुंच, कोई 60 लाख रुपए समान पहुंच जाता है, आम बंदे दे ते वास च नहीं है। अगर बाहरों यूज ट्रैक्टर आन गए सस्ते पैणगे, कोई 10 लाख का होगा, कोई 15 लाख रुपए का होगा, तो आम छोटा जिमीदार जिसकी 10 किले 5 किले जमीन है वो भी अफोर्ड कर सकता है, ताकि हर बंदा अपनी टाइम दे नाल वो काश्त करे, टाइम दे नाल वो पैदावार ले, टाइम दे नाल कम होए, उहदे नाल एक देवे कि तेजी आ जाएगी, लोगों नूं फायदा भी होगा और हर बंदे दी पहुंच भी होगा। बिल्कुल सही गल है। मजीद ये दस्सो जो बंदा बाहरों एक्सपोर्ट करता है, कस्टम किस हिसाब नाल पैंदा, किलोआं दे हिसाब नाल पैंदा या जी? बिल्कुल वेट दे हिसाब नाल पैंदा है, वह पाकिस्तान ने कस्टम दे विच हर एक चीज का डिफरेंट रेट रखा है, डॉलर दे नाल ही कास्ट आनी है उहदी, ठीक है, तो उहदे वेट दे उत्ते हुंदा, जदों कंटेनर आंदा है एक एक चीज का उहदे उत्ते वेट हुंदा है कि टोटल इन्ना इहदा वेट है, किहड़ी किहड़ी चीज है, वह ऑलरेडी पाकिस्तान दे कस्टम दे विच पूरी डिटेल है, ठीक है, जिहड़ी भी चीज तुसीं लै के आओ एग्जैक्ट तुहानूं नहीं दस सकदे कि किहड़ी चीज उत्ते किन्नी ड्यूटी है, तो सिर्फ पाकिस्तान कस्टम ड्यूटी ते ही पता चल सकदा सेल टैक्स किन्ना है और कस्टम ड्यूटी किन्नी है, वो चीज इत्थे पहुंचेगी ते एग्जैक्ट उहदा पता चलेगा जदों बिल ऑफ लैंडिंग बनदा है, वो एजेंट दे कोल जांदा है, तो उस तो बाद ही वो कस्टम ड्यूटी दा पता चल सकदा, एग्जैक्ट किसी चीज दी भी ड्यूटी दा नहीं दस सकदे। आखिरी गल इह है, जिहड़ी कंप्यूटर मशीन है मुंजी वाली है, वो एस्टीमेट किन्ने तक पाकिस्तान दे विच पहुंच जाएगा जो बंदा मंगाना चाहता है, वो भी यूज मिल जाए कि नवी मिल जाती? देखो मिलन नू नवी भी मिल जाती, मगर नवी बहुत ज्यादा महंगी है। अच्छा, नवी जिहड़ी ओह जापान दे विच तकरीबन समझ लो कि 1 करोड़ ते कोई 60 लाख यन दी है ना। अच्छा अच्छा, पाकिस्तान के जापानी? नहीं नहीं, जापानी 1 करोड़ 60 लाख यन दी जापानी है। मॉडल क्योंकि यूज ही मशीन लोग ले सकते ने, नवी मशीन बहुत महंगी है, फिर कस्टम ड्यूटी बहुत ज्यादा है, लोग अफोर्ड नहीं करते, जहां तक कोई बड़ा तगड़ा जिम्मेदार हो जिदा बहुत ज्यादा जिम्मेदार हो ही अफोर्ड करता है, इस वास्ते यूज मशीन भी कोई 500 कुछ 600 कुछ 1100 कुछ 1200 घंटा चली है, और जापानी बहुत अच्छे तरीके इस्तेमाल करते हैं, उन्होंने मेंटेनेंस बहुत अच्छी है। दूसरा है कि आम लोगों को मेंटेनेंस नहीं करवाते, मैसी फरगोसन का ट्रैक्टर है, इन्हें हमेशा सर्विस वास्ते मैसी फरगोसन को नहीं जाना है, कबूता की मशीन है, तो हमेशा कबूता की कंपनी ने ही आके एदी सर्विस करनी है, तकरीबन जापानी जिन्ने भी ने वो हर अपने मेकर दे कोल ही जांदा है, वो ही आके सर्विस करते हैं, जेन्युइन पार्ट्स यूज करते हैं, बहुत अच्छा इंजन ऑयल वगैरह यूज करते हैं, पार्ट्स जेन्युइन यूज करते, इस वजह तो किसी भी चीज में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, जिन्नी यूज आती है वो बेहतरीन चल रही है, कोई मसला नहीं। अच्छा अच्छा, यूज अगर लिए एस्टीमेट को किन्ने की पाई है कि कोई? उन्होंने तो मुख्तलिफ प्राइस ने, एक छोटी मशीन है SR60 है, वो तकरीबन तुसी गुजरांवाले तो जाओ ओदी कोई राउंड अबाउट 55 लाख तो 60 लाख है।
फिर उसके बाद अपना SR-70 है, ठीक है, उसके बाद AR-70 है, AR-80 है, 90 है, ये फिर तकरीबन 65-70-75-80 तक चल जाता है। उसके बाद नवा मॉडल है वो ER दे विच है, ER का मॉडल ज्यादा महंगा है, वो जरा नया मॉडल है, कंप्यूटराइज भी आ जाता है। ER जेड़ा वो जरा मैनुअल है, ठीक है, वो साढ़े ज्यादा लोग जेड़े ने वो इन्हें पसंद करते हैं। ये सारे जेड़े ने कहते हैं कि 5 टापी 6 टापी 6 टापी जी वो शुरू होंगी है 80 तो बाद, AR-80 हो गई है, SR दे विच SR-80 नहीं आई, 75 तक आया है, वो 6 टापी है, ठीक है। उस तो बाद AR-90 है, बड़ी अच्छी मशीन है, कैबन वाली भी है, कैबन तो बगैर भी है, ठीक है। उस तो बाद फिर ARN एक मॉडल है, उसके विच 570 है, ठीक है, उस तो बाद 698 में, ठीक है, मुख्तलिफ मॉडल ने। फिर उस तो बाद ER आ जाता है, ER दे विच 108 है, 998 में, फिर इन्हें डिफरेंट प्राइस है, तकरीबन 55 लाख तो लग के 1 करोड़ 20-30 लाख तक मशीन है, डिपेंड कर दिया कि मॉडल कितना नया है ना, वो सारा कुछ क्लियर हर चीज जी है ना वो मतलब है। इस अलावा भाई मजीद आ बंदा मंगवाना चाहता है कोई अपना रबता नंबर वगैरह शेयर जी बिल्कुल, हाँ जी, तो इंसाफ शो की कंपनी है, रबता कर सकते हो, अभी बिल्कुल डिलीवर करा, कोई मसला नहीं। अच्छा कितने कंपनी अपनी जी? बिल्कुल कंपनी शिवपुरे के बच्चे है, तो मेरे मैनेजर ने अरसलान सेठ अरसलान नंबर वो भी मेंशन कर देंगे, इंशाल्लाह तुसी ओदे ते राबता करके असीं अपने भाइयों नूं म्यारी और अच्छी चीज और इंशाल्लाह अल्लाह दे हुक्म नाल मार्केट नाल असीं सस्ती देंगे। ठीक है जी, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया जनाब, बड़ी मेहरबानी।